तो वेलकम बैक इन माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज है मेरे पास में कुछ एक ऑर्डर है जिसको मेरे को अनबॉक्स करना है। तो अपन ऑर्डर को पहले अनबॉक्स करते हैं, ठीक है। तो वैसे अनबॉक्स करते हैं, अभी देखते हैं इसके अंदर से क्या आइटम रहता है। तो ये कुछ है, कुछ क्वान्टिटी है, कुछ ये गन्स है, ठीक है। इसके अंदर ऊपर आपको लिखा आएगा और बाकी कुछ डिटेल्स है फर्जी जो कि आप पढ़ते रहना। तो अभी इसको अनबॉक्स करते हैं और कितना घटिया बॉक्स में देते हैं। बॉक्स को ओपन करते हैं फटाफट, ठीक है। तो यहाँ से कुछ बॉक्स ओपन होता है, हो गया है। इसको 2 है बट बहुत स्मॉल साइज के अंदर है, तो आप साइज देख लेंगे भाई। एक लेवल यहाँ पे साइज बड़ा छोटा है, ठीक है। इसका ये है कुछ इसका साइज है, इसको अनबॉक्स करके देखते हैं। यहाँ पे कुछ सील है जिसे आप ऐसे अनबॉक्स कर सकते हो। इसके अंदर सब में कोई गन मिलता है, ठीक है गाइस। तो इस गन को यहाँ पे ऐसे कुछ है, ये सीन है। इसको हम छोटी गन बोल सकते हैं और ये ऐसे कुछ यहाँ से, ठीक है, और ऐसे चलेगा, ठीक है। और इस जो बटन से आप इस मैगजीन को निकाल सकते हो, इसके नीचे मैगजीन ऑप्शन है, ठीक है। ऐसे कुछ मैगजीन निकलते हैं और आप इसे डाल सकते हो, ऐसे निकाल सकते हो, ठीक है। 1 क्लिक ऑप्शन है, ठीक है। ये साइज में थोड़ी सी छोटी है और देखते हैं भाई इसका क्या एक्यूरेसी है, क्या स्पीड है। तो अपन इसके अंदर आपको इसका वो बॉल्स का मिल जाता है, प्लास्टिक के बॉल्स आते हैं इसके साथ में, उसको भी अपन खोल लेते हैं। तो भाई यहाँ पे ये बॉल्स खोल लिया है, अभी अपन इसका द मैगजीन को, ठीक है। तो भाई अभी हो चुका है, बॉल्स ले लिया अपने। तो इसके अंदर सिंपली आप ऐसे मैगजीन को ऐसे कोई ऑप्शन तो नहीं दे रखा है वैसे, अच्छा हाँ दे रखा है। यहाँ पे आपको छोटा सा ऑप्शन मिलता है, तो आप छोटा सा ऑप्शन मिलेगा जिसको आप ऐसे नीचे कर सकते हो, ठीक है। फिर आप इसके अंदर ऐसा अपना जो एमओ होता है उसको आप डाल सकते हो, ठीक है। जैसे से करके मैं इसके अंदर एमओ डालना होता है। तो गाइस इसके अंदर बता रखा है 1 2 3 4 5 एमओ और अपनी आ चुकी है इसके अंदर 6 एमओ, ठीक है। 6 एमओ आती है इसके अंदर नॉर्मली, जैसे कि आपने देख रहा होगा 1 2 3 4 5 एंड ये वाली ऊपर वाली 6, ठीक है। तो इतनी इसके अंदर एमओ फिल होती है और अपन बॉल्स को वापस रख देते हैं। फिर अपने को इसके अंदर देखो डालना है मैगजीन को कुछ इस तरीके से, सॉरी इस तरीके से आपको मैगजीन को इसके अंदर डालना है और सिंपली एक क्लिक करना है, ठीक है। फिर आपको उसको ऐसे कुछ करना होगा भाई, आप इसे ऐसे कर देंगे, ठीक है। और फिर आपको उसमें से फायर करना होगा, जिसको भी करता हो फायर किसी में। जैसे कि मेरा पेपर है, इसको फायर करके देखते हैं। तो एमओ तो नहीं निकली, वापस से क्या इसको वापस किया मैंने, अभी तक नहीं आई भाई। बार दिखता है मैगजीन के अंदर एमओ से है। गाइस इसके अंदर थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया था, जिसको मैंने सही करने के बाद में अभी फाइनली ये गन थोड़ा सही है। तो जितना मैं प्रेफर करूँगा, मैं लास्ट में आपको बता दूंगा कि आप प्रेफर करूँ या नहीं, आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो फिलहाल मैं इसको मैगजीन को फिल करता हूँ, फिर मैं इसको कुछ चला के बताता हूँ। ये जैसे ऐसे आपको कुछ इसके अंदर गोल फिल करना है, आपको ऐसे
आपको सिंपली ऐसे रिमूव करना है, ठीक है। और मैगजीन को आपको बिल्कुल नहीं छेड़ना है और बस ऐसा रिमूव करना है। और फिर आपको ये पेपर ऊपर है तो आप कैसे चला कर चेक कर सकते हो। तो बस बहुत इसकी एक्यूरेसी बहुत स्पीड है वैसे तो, और बहुत दूर तक भी जाती है इसकी एमओ, ठीक है। जैसे कि मैं प्रीफर करूँगा आप 60% इसे लो, बट 40% आप इसे मत लो, क्योंकि मैंने देखा भी निकाल के ये थोड़ा सा वर्क से नहीं कर रही थी, इसका कुछ पार्ट डैमेज भी हो गया था लॉन्च करते टाइम, ठीक है। अगर कोई छोटे बच्चे हैं तो उनको आप दे सकते हो, और बाकी आप इसको नहीं दे सकते किसी को भी, क्योंकि इसके साथ स्पीड भी फास्ट है, लग भी जाएगी, क्योंकि एमओ जिस हिसाब से निकलती है वो थोड़ा स्पीड अच्छी है, बट इसमें और कुछ अच्छा नहीं है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।